नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल निरूपा सिंपल लाइफ में। आज के इस वीडियो में मैं आपके संग शेयर करने वाली हूँ मेरी एक और रचना, जो कि मैंने स्पेशली अपनी माँ के लिए की है। मैंने अपनी माँ के स्वभाव को, चरित्र को कुछ पंक्तियों में पिरोने की कोशिश की है और मैं कहाँ तक सफल हो पाई हूँ ये आपके लाइक्स ही बता सकते हैं। और हो सकता है कि ये जो कविता है वो कई सारे लोगों की लाइफ से जुड़ी हो, उन्हें ऐसा लगे कि ये जो लाइंस लिखी गई हैं वो उनकी माँ के लिए ही लिखी गई हैं। तो बस आपसे मैं यही एक्सपेक्ट करती हूँ कि अगर आपको ये रचना, ये कविता अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आप निरूपा सिंपल लाइफ की फैमिली से जुड़ना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो चलिए फिर सुनते हैं आज की ये कविता। याद है मुझको जब तू रातों में जागा करती थी, गर्मी का एहसास ना हो भीगी चादर हम पे डाला करती थी। चैन से सो तेरा परिवार, चैन से सो तेरा परिवार, तू अपनी नींदें हम पे वारा करती थी। याद है मुझको, याद है मुझको जब तू एक थाली भोजन में भी हम सबको बांटा करती थी, और जो बच जाता थाली में, और जो बच जाता थाली में उसको खाकर ही तृप्त हो जाया करती थी। याद है मुझको जब तू मेरे अच्छे कामों पर प्यार जताया करती थी, बड़ी बड़ी तारीफों के पुलिंदे भी बनाया करती थी, और जब हो जाऊं गलत कहीं पर, और जब हो जाऊं गलत कहीं पर डांट लगाया करती थी, डंडा भी उठाया करती थी। याद है मुझको, याद है मुझको जब तू मेरी कजिन को भी मुझ जितना प्यार जताया करती थी, और अपने प्यार को बढ़ता देख मैं गुस्सा हो जाया करती थी। तब थोड़ा गंभीर स्वरों में, तब थोड़ा गंभीर स्वरों में तू मुझको समझाया करती थी। याद है मुझको, तुझमें हुनर था वो हर मोती को माला में बांध के रखने का, अपने परिवार के लिए जीवन समर्पित करने का। याद है मुझको, हाँ माँ सब कुछ याद है मुझको।